हेलो दोस्तों, दिस इज मधुसूदन नायक। फ्री नॉलेज में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज का इस वीडियो में मैं पीसी बिल्ड करने जा रहा हूँ जिसका प्राइस है 18 से 20 हजार के आसपास। दोस्तों, इससे पहले मैंने एक वीडियो अपलोड किया था बेस्ट पीसी बिल्ड अंडर 15,000 में, और वो अभी भी बेस्ट पीसी बिल्ड है 15,000 में। अगर आपका बजट बहुत लो है तो आप वो पीसी बिल्ड कर सकते हो, नहीं तो अगर आपका बजट थोड़ा हाई है तो आप ये पीसी बिल्ड कर सकते हो। ये भी बहुत ही बढ़िया पीसी बिल्ड है 18 से 20 हजार के आसपास। अगर आपका बजट 18,000 है तो आपको क्या लेना चाहिए मैं इस वीडियो में दिखाऊंगा, और अगर आपका बजट थोड़ा सा हाई है तो आपको क्या क्या लेना चाहिए मैं वो भी दिखाऊंगा इस वीडियो में। तो वीडियो लास्ट तक देखिए। दोस्तों, इस प्राइस में एक बहुत ही बढ़िया पीसी बिल्ड होगा। दोस्तों, इस प्राइस में आप आपका कंप्यूटर पर बिना ग्राफिक्स कार्ड यूज किए बेसिक गेम बहुत ही अच्छे से खेल सकते हो, क्योंकि इसमें वेगा 8 इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स है, तो इसकी मदद से आप बहुत ही आसानी से गेम खेल सकते हो। तो चलिए हम देख लेते हैं इस बजट में आपको क्या क्या मिलेगा। और अगर आप पीसी बिल्ड करना चाहते हो इस प्राइस में तो मेरे हिसाब से ये सबसे बढ़िया पीसी बिल्ड होगा इस प्राइस में। तो चलिए हम सबसे पहले प्रोसेसर में आते हैं। दोस्तों, इसमें हम Ryzen 3 का 3200G APU यूज किया है। दोस्तों, ये Ryzen का 3rd जेन प्रोसेसर है। दोस्तों, ये बहुत ही बढ़िया प्रोसेसर है इस प्राइस में। इसमें आपको 4 कोर और 4 थ्रेड देखने को मिल जाएगा, जो कि 3.6 GHz का है, और आपको टर्बो 4 GHz तक मिल जाएगा, और इसका कैसे आपको 6 MB मिल जाएगा। और दोस्तों, इस प्रोसेसर में इंटीग्रेटेड वेगा 8 ग्राफिक्स देखने को मिल जाएगा, जिसका फ्रीक्वेंसी है 1250 मेगाहर्ट्ज। तो इसकी मदद से आप बहुत ही आराम से बेसिक गेम खेल सकते हो। और दोस्तों, Ryzen प्रोसेसर का और भी एक एडवांटेज है, इसमें जो फैन मिलता है वो भी बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का फैन मिलता है, और ये आपको अच्छा खासा कूलिंग भी दे देगा। दोस्तों, इसका प्राइस लगभग 8,200 के आसपास, जो कि बहुत ही बढ़िया है इस प्राइस में। और अगर आप शॉप से लोगे तो आपको थोड़ा सा कम प्राइस मिलेगा। दोस्तों, इस प्राइस में ये बहुत ही बढ़िया प्रोसेसर है, जिसकी मदद से आप अच्छा सा काम भी कर सकते हो, अब बहुत ही आराम से बेसिक गेम खेल सकते हो बिना ग्राफिक्स कार्ड यूज किए। तो चलिए अब मदरबोर्ड में आते हैं। मेरे पास दो मदरबोर्ड है, A320 चिपसेट का, एक MSI का, एक ASUS का। दोनों बहुत ही बढ़िया मदरबोर्ड है। दोनों ही AMD का A320 चिपसेट का है। दोनों में ही आप Ryzen 3, Ryzen 5 या Ryzen 7 आप यूज कर सकते हो। दोनों बहुत ही बढ़िया मदरबोर्ड है। इन दोनों में आपको कौन सा लेना चाहिए? दोस्तों, बजट में दोनों ही बहुत ही बढ़िया मदरबोर्ड है। अगर आपका बजट बहुत ही टाइट है तो आप MSI में जा सकते हो। दोस्तों, इसका प्राइस 3,250 में आपको मिल जाएगा AMD कंप्यूटर पर। और अगर आप थोड़ा सा बजट हाई है तो आप ASUS में जा सकते हो। दोस्तों, इसका प्राइस लगभग 500 ज्यादा है। इसमें आपको HDMI पोर्ट मिलेगा, जो कि आपको MSI में नहीं मिलेगा। अगर आपको HDMI चाहिए तो आप ASUS में जा सकते हो, और अगर आपको HDMI नहीं चाहिए तो आप MSI में जा सकते हो। MSI भी बहुत ही बढ़िया मदरबोर्ड है, और भी बहुत कुछ एडवांटेज है जो उतना आपको इफेक्ट नहीं करेगा। मेनली ASUS में HDMI है और MSI में नहीं है, ये सबसे बढ़िया एडवांटेज है, और उतना कुछ खास नहीं है। तो अगर आपका बजट लो है तो आप MSI लीजिए, और अगर आपका बजट थोड़ा सा ज़्यादा है तो आप ASUS में जा सकते हो। तो चलिए अब रैम में आते हैं। दोस्तों, लगभग 1 साल पहले रैम का प्राइस बहुत ही हाई हो गया था। आपको 8GB रैम बस ऑलमोस्ट 5-6 हजार के आसपास। इस टाइम अगर आप 8GB रैम लेते हो तो आपको 2800 रुपये के आसपास मिल जाएगा। आपको बहुत ही बढ़िया बढ़िया रैम मिल जाएगा। मैंने 8GB रैम लिया है इस कंप्यूटर के लिए, और इसका जो स्पीड है 3000 मेगाहर्ट्ज, और इन सारे प्रोडक्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और अगर आप 2-4GB का रैम लेते हो तो आपको गेम प्ले थोड़ा सा अच्छा मिलेगा, लेकिन उसका भी डिसएडवांटेज है। 2-4GB का रैम का प्राइस थोड़ा सा ज़्यादा पड़ेगा एक 8GB का रैम से। तो चलिए अब स्टोरेज डिवाइस में आते हैं। दोस्तों, मेरे पास हार्ड डिस्क और SSD दोनों ही है, तो आपका बजट के हिसाब से आप किसी भी एक को ले सकते हो। अगर आपको बहुत ही बढ़िया परफॉर्मेंस चाहिए तो आप SSD में जा सकते हो, और अगर आपको स्टोरेज चाहिए तो आप हार्ड डिस्क में जा सकते हो। दोस्तों, 2020 में हार्ड डिस्क बहुत स्लो टेक्नोलॉजी हो गया, और अगर आपका बजट टाइट है और आपको ओनली स्पीड चाहिए तो आप SSD में जा सकते हो, नहीं तो आपको स्टोरेज चाहिए तो आप हार्ड डिस्क में जा सकते हो। मेरे पास 240GB का SSD है, जिसका प्राइस 2100 के आसपास, और ये 1TB का हार्ड डिस्क का प्राइस लगभग 2800 के आसपास। आप दोनों एक साथ यूज कर सकते हो, आपका बजट 20 से ज़्यादा हो जाएगा। तो चलिए अब कैबिनेट में आते हैं। दोस्तों, मेरे पास 2 कैबिनेट है, एक छोटा वाला एक बड़ा वाला। दोनों का प्राइस लगभग सेम है, और दोस्तों इसके साथ आपको SMPS मिलता है। नॉर्मली इस पीसी बिल्ड में ये SMPS ठीक ठाक है। बहुत लोग 20,000 का पीसी बिल्ड में 2,000 SMPS में लगा देते हैं। इस पीसी बिल्ड में यही SMPS सही रहेगा। तो चलिए कैबिनेट में आते हैं। दोनों Fontec का कैबिनेट है, एक का साइज थोड़ा सा बड़ा है, एक छोटा है। आपके हिसाब से आप ले सकते हो, 100-200 आपको ज़्यादा पड़ेगा। बजट पीसी बिल्ड में एक कैबिनेट ठीक ठाक है। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक एंड शेयर कीजिए, उसके साथ साथ कमेंट करना मत भूलिए। इसके बाद मैं इसका पीसी बिल्ड लेके आऊँगा। इस पीसी का कुछ गेम प्ले देख लीजिए तो आपको बेसिक आइडिया मिल जाएगा
एक ऐसा पीसी है। The red team doesn't have a lot of time left. Half of the match is over.